वेलकम बैक मेरे भाइयों। तो मैं आ चुका हूँ अभी फिर से बेड वॉर सोलो के अंदर। तो आज का तो मैं थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा कि मैं आज करने क्या वाला हूँ। मैं आज अपना स्टील टियर हिट करने वाला हूँ। तो उसके बाद मैं गेम प्ले की बात करूँ तो इस नल्ले की मैं क्या ही बोलूँ। भागा तो बड़ी चौड़ में था, लेकिन ये हरकतें देखो तुम, ऐसे कोई गिरता है। चलो कोई ना, अभी जल्दी से यहाँ से सामान लूटता हूँ, ग्रीन के बेस पे पहुँचूँगा और वहाँ से जाके उसको मारूँगा और उसके बाद सबको मारूँगा और गेम ख़त्म करके विक्ट्री लेके अपनी स्टील लगा के इन सब की ऐसी तैसी कर दूँगा। तो अभी मैं जल्दी से पहुँचता हूँ ग्रीन के बेस की तरफ। वो रहा वो नल्ला प्लेयर जिसको अभी तक सिर्फ येलो टीम ख़त्म कर दी, उसने कर दी, कोई दिक्कत नहीं है, कर दी उसने। अरे ब्रिजिंग पहली बार में कैसे हो गई आज, क्या भरोसा भाई, कभी कभी हो जाता कॉन्फिडेंस। अब जल्दी से पहुँचता हूँ उसकी बेस में। नल्ले बेरोज़गार आ रहा है, जल्दी कहाँ गया? अरे कहाँ गया बेरोज़गार? इधर अबे हार पहना तू ना, तो मैंने तो कुछ नहीं पहना, मर गया। सेकंड मैच में मैं आ चुका हूँ और यहाँ पे देखता हूँ जल्दी से लूट करके रश करना रेड के बेस पे। देखते हैं भाई रेड का बंदा प्रो है या कोई नूबड़ा सा है पिछली बार जैसे, देखते हैं भाई। चलो भाई यहाँ पे जंप करता हूँ और यहाँ से रेड के बेस पे जाता हूँ और नूबड़ा ही सा है, अभी तक बाहर तक नहीं आया। आ गया नल्ला, क्या कर रहा है इसकी हरकतें समझ नहीं आ रही मुझे। इसका बेड तोड़ता हूँ पहले। अबे ये क्या हरकत है इसकी, क्या करना क्या चाहता है ये बंदा? ये तो कॉम्बो हो गया थोड़ा सा, मर गया। चलो कोई दिक्कत नहीं है, अभी देखते हैं क्या करना है। अभी जल्दी से ग्रीन के बेस पे रश करूँगा और ग्रीन का बेड तोड़ के उसको मार के येलो को मारूँगा। मतलब येलो तो मर गई, सियान को मारूँगा। मरी नहीं है येलो, लेकिन मरी जाएगी। आ गया येलो वाला नल्ला, उसने मेरा बेड चोरी कर लिया। कोई दिक्कत नहीं है गाइस, अभी मैं जल्दी से जाता हूँ येलो के बेस की तरफ। नहीं, येलो तो ख़त्म हो चुकी है, सियान की बेस की तरफ। वो रहा वो एक नल्ला प्लेयर जो इधर उधर चढ़ रहा है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसे प्लेयरों को तो हम रोज़ मारते हैं। अभी मार के आता हूँ। ओए इधर आ तू, फायरबॉल मर जा। चलो भाई इसको तो फायरबॉल से मार दिया। अब इसका पैड और तोड़ता हूँ जल्दी से, फिर इसको फिर से मारूँगा। लेकिन एक सेकेंड, मारने से पहले मैं एक चीज़ ले लेता हूँ, जो कि आयरन की स्वॉर्ड। कहाँ गया ये बंदा? वो जोकर कहाँ गया? अबे ये तो सही में जोकर है, ये तो सही में जोकर है। और ऐसे कैसे हिट मार रहा है? मर जा नल्ले। भाई कैसे कैसे हिट मार रहा है? मर गया। कोई दिक्कत नहीं है, अगले मैच को लगाते हैं जल्दी से। अभी इस मैच में तो बढ़िया है, पिछले मैच में बढ़िया क्रेडिट्स मिले थे। ये लास्ट मैच होगा क्योंकि इस मैच के बाद मेरा टीयर अप हो जाएगा, शायद मेरे हिसाब से हो जाना चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से मुझे अभी तक क्रेडिट्स मिल रहे हैं तब अब तक तो हो जाना चाहिए। चलो भाई जल्दी से पहुँचता हूँ इस येलो वाले की बेस की तरफ। और ये येलो वाले की, चलो भाई मैं रिस्पॉन होके आ चुका हूँ और जा रहा हूँ अब येलो वाले को मारने के लिए। इसको गिराऊंगा ब्रिज से। कोई दिक्कत नहीं है, जल्दी से पहुँचता हूँ। इसने मेरा बेड तोड़ दिया। तू मारेगा मुझे, तू मारेगा मुझे, तू मारेगा, तू मारेगा मुझे, तू मारेगा। साढ़े इनमें बस की है नहीं, आ जाते हैं। चलो येलो के बेस पे जल्दी जाता हूँ, इस बार फायरबॉल से मार दूंगा। ब्रिज फाइट तो लेनी नहीं है, ऐसी की तैसी। अब जल्दी से जाके यहाँ पे इसका बेड उचकाता हूँ। कहाँ गया नल्ला? आ जल्दी बाहर आ गया तू तो। अबे इसके हिट कैसे लग रहा है? चल मेरे पे आयरन स्वॉर्ड है। हे। अब मैं जल्दी से जा रहा हूँ और मारूंगा ग्रे वाले को, वाइट वाले को, साड़ा ब्लू वाला। अभी हाँ रे, अभी तो ब्लू बचा है, अभी ब्लू का पैड उचकाना है। जल्दी से ब्लू का पैड मार तोड़ा। ब्लू वाला बंदा यहाँ नहीं है। अब ये देखो क्या होता है। मेरी हरकतें ख़राब है, रीइंफोर्समेंट की जगह वो ब्लॉक जल्दी तोड़ने वाली चीज़ ले ली। कोई दिक्कत नहीं है, अब जल्दी से जाता हूँ और ब्लू वाले बंदे को ढूंढ के मार दूंगा। वैसे ये बंदा प्रो तो है क्योंकि इसने नॉट शो गेमर को मारा है और तुम उसे जानते होगे मेरे हिसाब से मेरी पिछली वीडियो से, और नहीं जानते तो जिस वीडियो में मैंने उसके साथ खेला था उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन में। हाँ ऐसा ही बोलते हैं। अब यहाँ से जल्दी से ब्रिज करता हूँ। हो जा ब्रिज, हो जा ब्रिज। अरे वैसे ही ब्लॉक कम है, जल्दी ब्रिज हो। पूरा वो बंदा सामने ही है। अरे ये तो भाग रहा है, भागने दूंगा मैं इसको। 2 फायरबॉल है मेरे पास, 2 फायरबॉल। वो भी है वो। अब इधर आ तू ऊपर आ, इधर ये लगा के रखूँगा, जैसे ये आएगा उचका दूंगा। अरे यार पहले चढ़ गई है फायरबॉल तो कोई दिक्कत नहीं है। अरे ये मिल गया और मर जा प्लीज़। हाँ नहीं मरा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी मैं छोड़ो, पहले रश कर लूट करके आ जाता हूँ और लूट करके मैं आ चुका हूँ। ये नल्ला बेरोजगार प्लेयर भी यहीं आ रहा है, इसको बो का शॉट लगेगा क्या? नहीं लगा। और ये गेम क्यों फ्रीज हो गया? नेदर गेम्स क्या नशे हैं ये? और स्केलेटन आर्मी, ये क्या हुआ? अब मैं इस बंदे से बस इतना ही कहना चाहता हूँ,
मेरा टीयर अब तो हो ही चुका है, तो निकलो यहाँ से। tellement lui dire, mais je n'ose pas lui dire.